ये है संजू की माँ और ये है राजू की माँ। संजू बहुत हो गया खेलना, अब थोड़ी पढ़ाई भी करो। राजू बस हो गई पढ़ाई, अब थोड़ा खेलने भी जाओ। पता नहीं ये छाया राजू को कैसे पढ़ाती है कि वो पढ़ाई से हटने का नाम ही नहीं लेता। अब बनाएं अपने बच्चे की पढ़ाई को उनकी गेम की तरह इंटरेस्टिंग, होम रिवाइज के साथ, जिसमें टेक्स्ट बुक का हर सेंटेंस बच्चे लैपटॉप या टीवी पर एनिमेटेड मूवी की तरह देखकर एंजॉय कर सकते हैं। होम रिवाइज, जो बनाए हर सब्जेक्ट को इतना इंटरेस्टिंग कि आपको कहना पड़े बस हो गई पढ़ाई, अब थोड़ा खेलने भी जाओ। होम रिवाइज, अब पढ़ाई हुई आसान। Good afternoon to one and all present here, and welcome to another live class of Home Revise. So let me know if you can hear me or not. Just a second. I'm not audible and visible, right? Hi Aarti, hi Narayan. Just a second. Yes, students. I'm back, so I know you won't be able to see me, but can you hear me now? I'll be visible in some time. Who is? Come on, tell me what we are going to do. Gerunds and participles, right? Just give me a second, students. I'll be there on screen. Okay, so I'm there. Hi everyone, welcome to the lecture. Welcome to the lecture. Okay, let me just read your comment sections. Yes, ma'am, we can hear you now. Okay, hi Didi Singh, hi Sakshi. Hello everyone. Yes, we are going to do what? We are going to do gerunds and participles. So let's go into the chapter. Where is it? Gerunds and participles. Okay, so first we are going to do gerund. This chapter is on special request. Someone requested me on Telegram, I don't remember the name, but kisi ne to bola tha, ma'am, I can find gerund and participle very difficult. Can you please take a lecture on it? So we are here to take a lecture on that. Okay, if you feel some like topic or anything like difficult for you, you can just tell me on Telegram. We can schedule a lecture for them. Okay, yes. Okay, so who all is here? Okay, come on. So what is gerund? Okay, what is gerund? एक दिमाग में याद रखना, जब भी हम gerund और participle पढ़ेंगे, it will always be one ing word. What it will be? ing. मुझे comment box में example दो, ing words क्या है.
मतलब जिसके एंड में आईएनजी आता है, रनिंग, प्लेइंग, थिंकिंग, समझ में आ रहा है आपको, जिसके एंड में आईएनजी आता है, तो आप बताओ मुझे कौन से हैं ऐसे वर्ड्स। चलो जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ प्लीज मैम, टेक फास्ट। यस यस यस, ओके। सो आईएनजी वर्ड्स, आई एम रीडिंग योर कमेंट सेक्शंस। साक्षी हियर, हाय साक्षी। यस श्रेया, करेक्ट। रनिंग, यस वेरी गुड। लर्निंग, प्लेइंग, वेरी गुड, ग्रेट। मैम टेलीग्राम पे हम आपसे बात कर सकते हैं, यस ऑब्वियसली। ईटिंग, वॉकिंग, राइटिंग, वेरी गुड। सो दीज आर ऑल आईएनजी वर्ड्स, ओके। बट फिर आप बोलोगे मैम जेरेंड भी आईएनजी वर्ड है, पार्टिसिपल भी आईएनजी वर्ड है, कैसे समझेगा दैट आईएनजी वर्ड इज द जेरेंड और पार्टिसिपल, ओके। सो लेट अस गो इनटू इट। मैं बहुत इजी आपको एग्जांपल देने वाली हूँ और आपको एक मिनट में समझ जाएगा जेरेंड क्या होता है और पार्टिसिपल क्या होता है। सो रेडी फॉर इट, ओके। A gerund being a verb noun may be used as one, subject of a verb. ये सब मुझे आपको नहीं सिखाना है। Smoking. Okay. Now, remember one thing. Gerund, okay? It is a verb noun. Okay? दो चीजें यहाँ पे verb noun. Because it is an ing word. अब आप बोलोगे running, playing, तो ये सब क्या है? Action words है. तो obviously it is a verb. But in gerund, this ing word is acting as a noun. What is the meaning of noun? Noun क्या होते हैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं? Any all subject is a noun. Yes or no? Subject क्या होते हैं? Subject मतलब जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं. Okay, and that is always a noun. Okay, अब यहाँ पे मैंने बोला smoking is a bad habit. It is action. Smoking एक action है as well as it is a subject. है ना, मैं उसके बारे में बात कर रही हूँ. What is a bad habit? जब आप question what पूछते हो ना तो आपको answer हमेशा noun मिलता है. ये याद रखना. समझा मेरा type? मैं क्या बोल रहा हूँ आप लोग को? Whenever you hear the question what, the answer will always be a noun. Whenever you hear the question which, the answer will give me an adjective. ठीक है, how, it will give me an adverb. समझ में आ रहा है? ये question दिमाग में बिठा लो और उसके आगे वो figure of speech, ये part of speech याद करो. समझा आपको मैंने क्या बोला? फिर से अगर आप लोग न्यू हो तो, what are we doing here? We are doing gerund, participles and वो phrases हम आगे देखने वाले. Gerund और participle क्या है? ing word है. जो भी ing word होता है obviously it is a noun because it is a verb, sorry. जैसे अभी एक noun ले लो, for example मैंने ले लिया ball, उसके आगे ing निकाल लगा सकती हूँ क्या मैं? Bowling? नहीं, bowling that is different. Okay, bowling BALLING ऐसा कुछ है नहीं है. मैंने ले लिया bottle, bottling ing नहीं लगा सकती हूँ मैं कोई noun के, पर हर verb के आगे मैं ing लगा सकती हूँ. जैसे कि play, playing, eat, eating, okay, get, getting, and dance, dancing, okay, हर action के आगे मैं ing लगा सकती हूँ. That means gerund and participles are verbs, but in gerund it is acting as a noun also. For example, what is a bad habit? Smoking is a bad habit. What is a good exercise? Swimming is a good exercise. Okay, अब मुझे आप example दोगे ऐसे ing word के. चलो बताओ मुझे. और मैं आपसे question भी पूछने वाली हूँ. रुको, मैं आपसे question पूछती हूँ. Ready for it? Come on, tell me, are you ready for it? मैं आपको और example देती हूँ gerund के. Just a second. Okay. आप मुझे identify करके बताओगे कि इसमें gerund कौन सा है. समझा आपको? Okay. Okay, what if I say let's go dancing at the party tonight. Let's go dancing at the party tonight. क्या बोला मैंने आपको? क्या हो गया यहाँ पे? gerund कौन सा होगा? कौन बताएगा मुझे? What will be the gerund here? Let's go dancing at the party tonight. What is the gerund here? Obviously, बहुत simple है. जैसे मैंने आपको बोला gerund, तो आप ढूंढोगे क्या? आप एक ing word ढूंढोगे. That is dancing. Okay? अब यहाँ पे question पूछ के देखते हैं. Okay. यहाँ पे हो गया है. What are you going to do tonight? Dancing. Okay? Running is fun. Very nice example. एकदम छोटा सा और बहुत अच्छा example है. Running is fun. Running is ing word. Okay? It is the subject also. What is fun? Running is fun. What is fun? Running is fun. What you have to ask? What? क्या पूछना है आपको? What? Participle में आपको कुछ और पूछना पड़ेगा question. इसलिए मैं क्या पूछना है उस पर ज्यादा focus कर रही हूँ.
समझ में आ रहा है आपको क्या बोल रही हूँ मैं? मेरे मेरे चश्मे से रिफ्लेक्ट हो रही है राइट, ऐसा मुझे लग रहा है, और रिफ्लेक्शन में मैं आपको नहीं, मतलब आपको रिफ्लेक्शन दिख जाएगा। यस रनिंग, वेरी गुड, डांसिंग, रनिंग, ये सब क्या है? ये सब है जेरेड। सबको समझ गया जेरेड? कोई ऐसा है जिसको अभी भी डाउट है तो नो प्रॉब्लम, मैं फिर से समझाऊंगी। सबको जेरेंड समझ गया? जेरेंड इज एन आईएनजी वर्ड व्हिच इज एक्टिंग एज अ वर्ब एज वेल एज अ नाउन इन अ सेंटेंस। कैसे पता चलेगा इट इज एक्टिंग एज अ नाउन? आई हैव टू आस्क द क्वेश्चन व्हाट, एंड इफ आई गेट द आंसर आईएनजी वर्ड का तो आई विल से दैट इट इज अ जेरेंड। ओके, क्लियर? क्लियर, ठीक है, अच्छा, ठीक है, समझा? ओके, it is acting as a subject, somewhere it is acting as an object. For example, he gave up smoking. Again, question will be same. What did he give up? या फिर he gave up what? He gave up smoking. तो जरूरी नहीं है ing word पहले ही आए, ing word last में भी आ सकता है, पर पहले वो subject के जैसे act करेगा, last में वो object के जैसे add करेगा। Subject, verb, object, ऐसे ही तो रहता है ना हमारा, समझ में आ रहा है आपको? हमारा फॉर्मेट ही वो है एक सेंटेंस का, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। ओके, यहाँ पे वो सब्जेक्ट जैसे ऐड कर रहा है क्योंकि वो पहले आ रहा है, यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट जैसे एक्ट कर रहा है क्योंकि वो बाद में आ रहा है। ओके, यस, वेरी गुड। वर्ब प्लस आईएनजी इज अ जेरंड व्हिच इज एक्टिंग एज अ नाउन एंड वी हैव टू आस्क द क्वेश्चन व्हाट। हो गया हमारा, चलो जेरंड खत्म, इतना सही था। ओके, वन ऑफ हिज बैड हैबिट इज स्मोकिंग। One of his bad habit is smoking. Again, it is an ing word. It is acting as a noun because I will ask the question, what is his one of the bad habit? His one of the bad habit is smoking. Aagya? What pucha to answer aagya? Okay. What he likes the best? He likes the best is fishing. Okay. What he likes the best? He likes the best fishing. Okay. What pucha fishing answer aaya? Fishing is again what? It is again a verb and a noun. नाउन है क्योंकि व्हाट का आंसर मुझे दे रहा है वो वर्ब है क्योंकि उसमें आईएनजी है। ओके, अंडरस्टूड, सो सिंपल, यस, वेरी गुड, ग्रेट। ओके, हिज कांस्टेंट हैबिट वाज स्लीपिंग। अब मुझे इसका तुम डब्ल्यूएच क्वेश्चन फ्रेम करके दो, समझ में आ रहा है? फ्रेम अ डब्ल्यूएच क्वेश्चन टू गेट द जेरेंड एज द आंसर। मैं ये जो आपको बोल रही हूँ ना, ये आपको एग्जाम में आता है ऐसा क्वेश्चन, मैं आपको ये क्वेश्चन टाइप करके देती हूँ, जस्ट अ सेकेंड, और उसको पिन कर दूंगी मैं। आपको क्वेश्चन समझना चाहिए पहली बात तो, क्योंकि ग्रामर इज ऑल अबाउट अंडरस्टैंडिंग इट। ओके, जस्ट अ सेकेंड, मेरा कमेंट ऊपर ना चले जाए, मैं उसको पिन कर देती हूँ। क्या क्वेश्चन पूछा मैंने? फ्रेम अ डब्ल्यू एच क्वेश्चन, ये आता है एग्जाम में, टू गेट अ जेरेंड एज द आंसर। तो आपको पता है कि आंसर आपको क्या मिलना चाहिए? जेरेंड मिलना चाहिए। ये जेरेंड है तो पहले आपको देखना पड़ेगा जेरेंड क्या है। ओके, हिज कॉन्स्टेंट हैबिट, वेरी गुड रिद्धि सिंह, वेरी गुड श्रेया, वेरी गुड जिया पाटिल, यस, मैसेज इट ऑफ आईएनजी, यस, वेरी गुड। व्हाट वाज हिज कॉन्स्टेंट हैबिट? वेरी गुड। Okay, what was his constant habit? Now you get the answer. His constant habit was sleeping. So I'm getting gerund as the answer, and also I framed a WH question. तो आपने दो चीज सीख लिया यहाँ पे, एक WH question कैसे frame करना है और आपको answer क्या मिलना चाहिए, और वो answer है क्या? वो answer gerund है। क्यों है? Because it is an ing word and it is acting as a noun. हो गया मेरा, simple, done. चलो और आगे क्या है देखते हैं हम लोग gerund में। Wok sticking, frying pan, swimming costume. Okay. My, your, etc. आपको इसके टाइप्स नहीं है, है? आपको एग्जाम में नहीं है ना इसके टाइप्स? Okay. अब आपको है इन्फिनेटिव्स, एक और चीज है इन्फिनेटिव्स। जेरेंड सबके दिमाग में क्लियर है, आई होप सो, वो सबके दिमाग में क्लियर है। सेकेंड थिंग पढ़ रहे हैं हम इन्फिनेटिव, उससे भी ज्यादा सिंपल है स्टूडेंट्स। ओके, उससे भी ज्यादा सिंपल है, देखना है। व्हाट इज हिज गुड हैबिट? सम आर गिविंग रॉन्ग आंसर्स, यस आई कैन सी दैट, इसलिए मैं उनके क्वेश्चन आंसर पढ़ ही नहीं रही हूँ। ओके, सुन रहे हो आप लोग सब? इन्फिनेटिव जेरेंड से भी बहुत ईजी है, आप लोग खुद ही मुझे आंसर देने वाले हो। चलो बताओ आपको इन्फिनेटिव क्या होता है?
टू लगाना होता है. क्या लगता है? वॉक इज सी. इन्फिनिटिव में हमें टू लगाना पड़ता है. अब ये टू कहीं भी नहीं लगाना रहता है, वर्ब से पहले टू लगाना पड़ता है. ओके, टू वॉक इज गुड फॉर हेल्थ. ओके, अगर इसको मेरे को इसको जेरेंड में करना है तो मैं क्या करूंगी? वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ. समझा? इजी पीजी लेमन स्क्वीजी. कौन बोलता है ये इजी पीजी लेमन स्क्वीजी? रिद्धि सिंह? नहीं, रिद्धि सिंह नहीं बोलती है, कोई तो बोलता है. प्रत्युषा है ना? इन्फिनेटिव इज वेरी इजी, इट इज टू प्लस वर्ब. वेरी गुड. बट हियर यू हैव टू कन्वर्ट दैट इन्फिनेटिव इनटू जेरेंड, या फिर वाइस वर्सा. एग्जाम में ये भी आ सकता है, कन्वर्ट अ जेरेंड इनटू इन्फिनेटिव. ओके, तो वहां पे लिख के आएगा वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ, तो आप उसका क्या कर दोगे? टू वॉक इज गुड फॉर हेल्थ. और अगर एग्जाम में आया टू वॉक इज गुड फॉर हेल्थ, मेक इट अ जेरेंड, वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ. आपको सिर्फ टू हटा के आई एन जी लगाना है. कभी भी ग्रामर में टू और आई एन जी एक साथ नहीं आता. टू वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ, टू रनिंग इज गुड फॉर हेल्थ, नो, इट इज अ रॉन्ग सेंटेंस. ओके, ऑलवेज टू लगाओगे तो आई एन जी हटेगा, आई एन जी लगाओगे तो टू हट जाएगा. समझा? इज दैट क्लियर? टू वॉक इज गुड फॉर हेल्थ, वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ. वेरी गुड. एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं. Yes. अब इसका मेरे को आप बताओ. अरे मैंने आंसर बता दिया, चलो कोई नहीं, नेक्स्ट वाला आप बताओगे. टू फाइंड फॉल्ट इज इजी, फाइंडिंग फॉल्ट इज इजी. टू फाइंडिंग फॉल्ट नहीं आएगा. ओके, आई एम अ न्यू स्टूडेंट. हेलो गायकवाड, हाउ आर यू गायकवाड अश्लेषा. ओके, नेक्स्ट आपको बता दूं. फाइंडिंग फॉल्ट इज इजी. इजी पीजी पिज्जा चीजी. और कुछ नया बनाना है क्या आप लोग को? इन्फिनिटिव. ओके, ही लाइक्स टू प्ले कार. अब जरूरी नहीं है टू पहले ही आए, टू बीच में भी आ सकता है. अब आप क्या करोगे? स्विमिंग, प्लेइंग, सैंडिंग, स्टैंडिंग, डांसिंग, सिंगिंग, राइडिंग. सी, एवरी आई एन जी वर्ड इज नॉट अ जेरेंड. When it acts as a noun, when you get the answer to the question what, only then it is a gerund. Samjha maine kya bola? Okay, remember that. Very good Shreya, very good. He likes to play card. He likes playing cards. He likes playing cards. Very good. So proud of you. He likes to playing card. No. Two और ing नहीं आता है साथ में. कितने बार मैंने आपको बोला है ना? He likes plays card. नहीं, ing लगाना ही पड़ेगा because I'm talking about gerund. Gerund में ing is a must. He likes playing cards. Yes, very good. What's your name? Narayan Rao. He likes playing cards. He likes playing cards. Yes, very good. Great. ठीक है? टू नहीं आएगा क्योंकि इन्फिनिटिव ये नहीं है. आई एन जी आएगा, जरूरी है, प्लेज नहीं कर सकते उसका. ठीक है? सो क्लैप फॉर योरसेल्फ, कम ऑन, वर्चुअली क्लैप करो. वर्चुअली क्लैप मतलब इमोजीज में क्लैप करो. चलो इमोजीज में अपने आप के लिए जिसने भी राइट आंसर किया है, क्लैप फॉर योरसेल्फ, कम ऑन एंड हिट दैट लाइक बटन. जल्दी. चलो, आई वॉन्ट टू सी दैट लाइक बटन फॉर आर ग्रामर लेक्चर. कितनी देर बाद बोला मैंने. You have types of gerunds. Okay. देखते हैं, if we'll get time, हम आते हैं उसके पर. एक और sentence दे देती हूँ. Gerund, he likes playing cards. Infinitive, we eat to live. अब इसका आप नहीं कर सकते हो. इसका कुछ कर सकते हो क्या? We eat to live. इसको थोड़ा सा अलग करना पड़ेगा, है ना? कौन बता सकता है? जिसने बता दिया वो मेरा स्मार्ट स्टूडेंट है. कैसा है? स्मार्ट. ओके, ये वाला स्मार्ट, SSSSMART, स्मार्ट. वी ईट टू लिव. कोशिश कर सकते, चलो ट्राई कर सकते हैं. ऐसा नहीं क्या रॉन्ग आएगा तो मैं आपको मार तो सकती हूँ नहीं, ना चिल्ला सकती हूँ आपको मैं ऑनलाइन बैठ के. ओके, ओके, गिविंग अ गुड ट्राई, वेरी गुड. ओके, वी ईट लिव, ये क्या था? वी लिव फॉर ईटिंग. हम जीते ताकि हम खाए या हम खाते ताकि हम जिए? We live for eating या फिर we eat for living? Okay, चलो देखते हैं sentence आपका correct है क्या नहीं. किसका correct है? Gerund, we eat for
लिविंग. समझा? सो जिसने भी बोला है ईट फॉर लिविंग, मैं आज ढूंढ के लाऊंगी किसने सबसे पहले बोला. आई थिंक सो श्रेया ने बोला था सबसे पहले. वेरी गुड, कम ऑन एवरी वन, गिव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर श्रेया चंद. टिक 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 टिक. चलो जल्दी, अभी मेरा अकेले का क्लैप का आवाज इतना नहीं आएगा इसलिए मैंने टिक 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 कर दिया. ठीक है, तो सबसे पहले एक श्रेया के लिए बहुत ज्यादा तालियां. उसके बाद जिसने सही बोला है, बहुत सारे लोगों ने, ओनली स्टडी ने गलत बोल दिया, शीतल ने गलत बोल दिया, युक्ता ने गलत बोल दिया. ईटिंग इज फॉर लिविंग. नो सियना. Then we eat for living. रिद्धि सिंह. उसके बाद रिद्धि सिंह ने करेक्ट आंसर दिया है. श्रेया ने दिया है और किसने दिया है? सोनाली सूर्यवंशी ने दिया है. गायकवाड अश्लेषा ने दिया है. वी ईटिंग फॉर लिव. नहीं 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 ईटिंग. अब ये आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि हमको आईएनजी किधर लगाना है, कौन से वाले वर्ब पे लगाना है. यहाँ पे आपने दो वर्ब को आइडेंटिफाई कर लिया, ईट और लिव. ठीक है, अभी आपने किधर आईएनजी लगाया वो आपको ध्यान रखना है. वी ईटिंग टू लिव गलत हो जाएगा, वी ईट टू लिविंग गलत हो जाएगा. टू तो मुझे हटा रहा है, तो टू को फॉर करना पड़ा मुझे. हमें खुद से भी कुछ इंट्रोड्यूस करना पड़ता है टू मेक द सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट. वी नीड टू इंट्रोड्यूस समथिंग बाय ourselves. अभी श्रेया को मैंने बोला था कि फॉर डालना है उधर, नहीं, श्रेया रिद्धि सिंह ने खुद से डाला फॉर. है ना, समझ में आ रहा है? ओके भक्ति, वेरी गुड. ठीक है, सो वी ईट फॉर लिविंग, इज दैट क्लियर? हर जगह फॉर लगाने की जरूरत नहीं थी, बट यू शुड नो वेर यू हैव टू पुट इट. Is that clear? Gerund is clear to everyone? Infinitive is clear to everyone? Okay. मैं आपको जब पार्टिसिपल हो जाएंगे ना, तो मैं आपको बहुत सारे ing words दूंगी और आप मुझे वो sentence से बताओगे that if it is a gerund or a participle. Okay? And yes, clap for everyone. Everyone at least tried. तुम लोग ने try तो किया है? दूसरे बच्चों के जैसे हाथ बांध के बैठे तो नहीं हो lecture देखते हैं? आपने कुछ तो बोला, so clap for yourself also. Okay? Yes, yes, you can ask your doubt. Okay, आप participle पे आ जाते हैं. Gerund, तब आपका gerund clear है, समझ में आ गया. पर अगर आपका participle clear नहीं है तो आपके gerund पढ़ के कुछ मतलब नहीं है. Because gerund and participle comes together. आपको बोलेंगे, tell me if it is a gerund or participle. So you have to understand participle also. Okay, so ready for it? Come on, I want to see in the comment box एकदम अच्छे जोश के साथ. Yes, ma'am, we are ready for it. And before ending. Okay, before ending, I am going to give you the question of the day. And this is going to happen at the end of every lecture of mine. I am going to give you question of the day, जिसके answer आप मुझे actual comment में दोगे, comment box में नहीं, मेरे lecture के बाद तुम लोग उसको comment में दोगे. Okay, so show that Josh, come on, how's the Josh? Yes, we are ready. Okay. फिर उसके बाद आएगा quiz time. Okay. उसके बाद मैं आपसे questions पूछने वाली हूँ. Perfect participle having plus past participle. There may be a combined participle. Participle लगी. I was doing the work. ये participles कहाँ से हैं? मेरे को part. Okay. Perfect participle. Gerunds और participles होते हैं ना? हाँ. Participle. There may be a combined participle, present participle plus past participle called perfect participle. अभी टेंशन मत लो कि मैम कुछ समझ नहीं रहा है, मैं बताती हूँ. We continued our journey. Active voice. Having been notified by the court, he appeared before the judge. Passive voice. Note. First, past participle आपको है नहीं, आपको ing वाला participle है. Okay, ये वाला. Perfect participle. Just a second. Most. Okay, I am more interesting in the matter. This is the most surprising news. तो आपको जो है ing वाला आने वाला है exam में. Okay, so what is a participle? Participle noun को मैंने क्या बोला था? Gerund acts as noun. Participle acts as adjective. Students, come on, tell me. Participle acts as adjectives. Okay, I will give you one example of myself. Just a second. Hmm.
For example, I say, the rolling stone collected all the moss. समझा क्या बोला मैंने? अब ये प्रणव जो नूब बोल रहा है तो आप लोग हंस सकते हो, बिकॉज आपको पता है मैं इसको क्या रिप्लाई देने वाली हूँ. कौन था मेरे लेक्चर में जब मैंने नूब को एक बहुत अच्छा रिप्लाई दिया था? मैंने किसी और को तो नहीं निकाल दिया लेक्चर से, प्रणव को ही निकाला है ना? हाँ, प्रणव को ही निकाला है. ओके, अरे मैंने अभी तक समझाया ही नहीं. सुनो, इट इज एन आईएनजी वर्ड. पार्टिसिपल इज एन आईएनजी वर्ड व्हिच एक्ट्स एज एन एडजेक्टिव. और एडजेक्टिव के लिए आपको क्वेश्चन पूछना पड़ेगा व्हिच. अगर मैंने आपको बोला द रोलिंग स्टोन गैदर्ड ऑल द मॉस, तो आप पूछोगे व्हिच स्टोन, तो आंसर आएगा रोलिंग स्टोन. समझा? मैं आपको टाइप करके दे रही हूँ, ठीक है? द रोलिंग स्टोन, ओके, गैदर्ड, क्योंकि ये सेंटेंस इधर नहीं है इसलिए मैं आपको टाइप करके दे रही हूँ. Very good. She is a sleeping beauty. She is what beauty? गलत. She is which beauty? Sleeping beauty. समझा? क्या नाम है आपका? भक्ति के लिए एक बहुत ज्यादा क्लैप. The rolling stone gathered all the moss. Okay? तो which stone? The rolling stone. Okay? Which stone? मैंने आपका कमेंट ही नहीं देखा था श्रेया. श्रेया आपको याद है मैंने क्या बोला था? Oh my God, I can't do this being a teacher. Okay. The rising sun bought a new day. The rising sun bought a new motivation. Which sun? Rising sun. Okay? पहले तो ing word है, पर यहाँ पे मैं what नहीं पूछ पा रही. मुझे क्या पूछना पड़ेगा? मुझे यहाँ पे which पूछना पड़ेगा. समझा? एक question मैं आपको देती हूँ. मैं आपको सेंटेंस दे दूंगा और आप मुझे बताओगे. चलो, विच सन? राइजिंग सन. तो क्वेश्चन क्या पूछना पड़ेगा आपको? विच? अ लाइंग मैन ऑट टू बी पनिश्ड. ओ माय गॉड, भक्ति एक. वेरी गुड, वेरी गुड. मैं बोल रही थी एक नंबर. विच सन बॉट मोटिवेशन? द राइजिंग सन. वेरी गुड, वेरी गुड. अभी इन द कप शी फाउंड बॉइलिंग वॉटर. ओके, बॉइलिंग वॉटर. ओके, इज दैट क्लियर? अब मेरी बात सुनो सब लोग, एकदम ध्यान से मेरी बात सुनना. हाँ, सब लोग सी, अभी आपको दो टाइप के सेंटेंस आएंगे एग्जाम में. ओके, दोनों के अंदर आईएनजी वर्ड होगा, पर आपको कैसे पता चलेगा कि वो जेरेंड के पार्टिसिपल है? बताओ मुझे. मैंने क्या बोला? आपको एग्जाम में दो टाइप के सेंटेंस आएंगे, ठीक है? आपको दो टाइप के सेंटेंस आएंगे, दोनों में आईएनजी वर्ड्स है. तो क्या आप आईएनजी वर्ड को अंडरलाइन तो कर दोगे? ये तो आपको आता ही है. आईएनजी वर्ड इज अ जेरेंड और अ पार्टिसिपल, बट हाउ विल यू नो इट इज अ जेरेंड और अ पार्टिसिपल? आई रेड योर सेंटेंस भक्ति, और एग्जांपल्स देना चाहूंगी मैं. यस, एंड व्हाट डज एडजेक्टिव डू? एडजेक्टिव क्या करता है? एडजेक्टिव Describes the noun, the boiling water, है ना? वो water को describe भी कर रहा है. कैसा water? Boiling water. Yes, very good. What and which? ये तो question पूछ के आपको पता चल जाएगा कि it is a very good, very good. It is a noun or it is an adjective. यानी कि वो gerund है कि participle है. मैं आपको sentence दूँ क्या? चलो, ready हो गए? आपको participle समझ गया कि नहीं समझा? ये बताओ मुझे पहले. पार्टिसिपल समझा कि नहीं? अब इसमें पास्ट पार्टिसिपल ये सब आपको नहीं करना है, ये सब आपको नहीं आता है. आपको सिर्फ इतना आता है जेरेंड है क्या पार्टिसिपल है. ओके, अब मैं आपको एक सेंटेंस देती हूँ और आप मुझे बताओगे कि वो जेरेंड है क्या पार्टिसिपल है. ओके, यूजुअली एड टू द डिस्क्रिप्शन ऑफ अ नाउन. यस, वेरी गुड, बहुत अच्छा. गूगल से कॉपी पेस्ट किया आपने. हेलो, वेलकम टू द लेक्चर. ओके, ask
asking question is easier than answering them. सुना आपने? Will you take quiz now, please? Quiz is at 3 o'clock ना? Copy paste नहीं है मैम. अच्छा ठीक है. क्या बोला मैंने आपसे? Question सुना आपने? Asking question, मेरा ही question है ये. Asking question is easier than answering them. हाँ ना दीदी. मैम आई कैन अंडरस्टैंड. हार्ट अटैक दे दिया था आप तो मुझे. इतना मैं तड़प तड़प के आपको समझाती हूँ और आप फिर बोलते हो मैम आई कैन अंडरस्टैंड. यस वेरी गुड. अच्छा अरे मैं ऐसे ही बोल रही थी, मस्ती कर रही थी भक्ति. इतना क्या सीरियसली ले रहा हूँ? डाउनलोड करूँ क्या मैम? You have to download the Home Revise app. You know what students, आप लोग कितना कुछ मिस करते हो अगर आपके पास Home Revise app नहीं है और आप सिर्फ लाइव लेक्चर मेरे अटेंड करते. तो Home Revise app पे मैं आपको वन टू वन टीचिंग देने वाली हूँ. मैं आपको बहुत चीज़ें प्रोवाइड करने वाली हूँ वहाँ पे. आपको स्टडी मटेरियल, आपको नोट्स, सबको सब कुछ मिलने वाला है आपको वहाँ पे. बट उसके लिए आपको ऐप लेना ज़रूरी है. नॉट अंडरस्टैंडिंग द क्वेश्चन. एक मिनट मैं टाइप कर रही हूँ. आस्किंग क्वेश्चन इज easier than answering them. Yes, full mood में. Asking questions is easier than answering them. Which question? Asking question. नहीं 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 श्रेया नहीं. Which question? नहीं कैसे आप which question पूछ सकते हो? Asking, which का answer आपको asking कैसे आ रहा है? Which question is easier than ask? नहीं नहीं ये क्या था? Which question? Asking question. नहीं. What is easier than answering? Asking question. What is easier than answering? या फिर एटलीस्ट ये देखो कि सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे. सब्जेक्ट इज वॉट आस्किंग. और जहाँ पे सब्जेक्ट रहेगा वो जेरेंट रहेगा ना. समझा आपको? 5 days free trial. Okay, Gautami. What is easier than answering the question? Asking them. What ज़्यादा better लग रहा है मुझे? Rather than which. समझ में आया? Just a second. पार्टिसिपल में सिर्फ एडजेक्टिव नहीं एडवर्ब भी हो सकता है. जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ. शी रैन आउट ऑफ द रूम क्राइंग. हाउ क्राइंग. समझा क्या बोला मैंने? शी रैन आउट ऑफ द रूम क्राइंग. एडजेक्टिव भी है एडवर्ब भी है ना यहाँ पे. कैसे वो बाहर गई? क्राइंग. व्हाट द एक्शन. वो एक्शन को डिफाइन करता है ना क्राइंग. आईएनजी पता है ना आपको. व्हाट इज एन एडवर्ब? ओके दिस इज एडवर्ब ऑफ मैनर. यस और नो? हाउ पूछते हो तो एडवर्ब ऑफ मैनर. वेयर पूछते हो तो एडवर्ब ऑफ प्लेस. व्हेन पूछते हो तो एडवर्ब ऑफ टाइम. यस ऑब्वियसली यू हैव टू बाय द ऐप. बट वंस यू बाय इट यू विल गेट इन्यूमरेबल बेनिफिट्स आउट ऑफ इट. एंड आई विल बी देयर फॉर यू 24/7 नॉट ओनली जस्ट फॉर लाइव लेक्चर्स. यू विल अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट्स डीप इन टू योर माइंड एंड दैट इज गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट इन स्टडीज फॉर श्योर. आई कैन गिव दैट गारंटी. ओके एनीवेज Can you teach me painting? इसमें asking and answering दोनों रहेगा ना जरिन. Asking रहेगा. Asking. Can you teach me painting? So what is this? Come on. Can you teach me painting? Crying is crying and run is the action. Crying is crying and run is the action. मैंने आपको एक क्वेश्चन क्या बोला था? शी रैन आउट ऑफ द रूम क्राइंग. ओके सेंड मी द लेक्चर टाइम टेबल. लेक्चर टाइम टेबल कल आ चुका था ना आप लोग ने देखा है स्टूडेंट्स? यस. व्हाट कैन यू टीच मी? पेंटिंग. यस पेंटिंग. सो व्हाट इज इट? जेरेंड और पार्टिसिपेंट ये बताओ मुझे. आई एन जी वर्ड तो मुझे भी पता है कौन सा है. वो तो कोई भी बता देगा.
Painting is the ing word, but what is it? Come on, tell me. Yes, it is a gerund. Very good. Clap for yourself. It is a gerund. Now tell me, here painting is the subject or the object? ये भी पूछूंगी मैं आपसे. समझा, मैं आपको पूरा ही पूछने चाहूंगी. Painting is the subject or the object? Seventh grade का life classes are Maharashtra state का syllabus. Please tell me. लाइव क्लास लेक्चर्स, ये सबके लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा. वेट, मैं आपको टेलीग्राम की लिंक भेजती हूँ. आपको इसके लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा बेटा. वहाँ पे आपको फ्री में सब कुछ मिल जाएगा. आपको एक्टिविटीज मिलते हैं आपको वहाँ पे, है ना स्टूडेंट्स, है ना आप लोग मेरे टेलीग्राम पे. अयो क्या कर रही हूँ यहाँ पे पेस्ट. जस्ट अ सेकेंड, मैं टेलीग्राम की लिंक दे देती हूँ फॉर द वंस हु आर नॉट देयर ऑन टेलीग्राम येट. ओ माय गॉड, इट्स अ बिग लॉस फॉर यू देन. ओके, ऑब्जेक्ट, यस, वेरी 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 गुड. नाउ दैट्स ऑल. आई होप यू हैव अंडरस्टूड एवरीथिंग. ठीक है, आपको क्या क्या समझ गया है? आपको समझ गया है जेरिंड क्या होता है बोल रही हूँ मैं. जेरिंड क्या होता है और पार्टिसिपल क्या होता है. ओके, जेरिंड क्या होता है, पार्टिसिपल क्या होता है, दोनों आईएनजी वर्ड है. जेरिंड में आपको व्हाट पूछना पड़ता है, पार्टिसिपल में आपको विच पूछना पड़ता है, यानी कि एडजेक्टिव का आंसर देगा वो, या फिर एडवर्ब. एडवर्ब के लिए क्या, हाउ, व्हेन और वेयर. हाउ, व्हेन और वेयर, या फिर विच. एडवर्ब और एडजेक्टिव सब आ जाता है. हाउ, व्हेन, वेयर, विच, ये सब क्वेश्चन का आंसर पार्टिसिपल देगा. सिर्फ व्हाट का आंसर मुझे जेरेंड देगा. जेरेंड में भी दो हो सकते हैं, या फिर वो सब्जेक्ट के जैसा एक्ट करता है, या फिर वो ऑब्जेक्ट के जैसा. अगर वो पहले आता है सेंटेंस के तो जिसके बारे में बात हो रही है तो सब्जेक्ट के जैसा एक्ट करता है, अगर वो लास्ट में आता है तो वो ऑब्जेक्ट के जैसा एक्ट करता है. इज दैट क्लियर? जेरेंड एंड पार्टिसिपल इज क्लियर टू यू? यस और नो? इफ आई एम गोइंग टू एवर टेक अ क्विज ऑन ग्रामर तो ऑब्वियसली दिस विल बी अ फॉर श्योर क्वेश्चन इन दैट, है ना. अभी तक मैंने जो ग्रामर का क्विज लिया वाज बेस्ड ऑन द लेक्चर्स व्हिच आई हैव टेकन अर्लियर. सो द लेक्चर्स आई एम टेकिंग नाउ विल हैव अ क्विज सेशन इन द कमिंग लेक्चर्स. डिड यू अंडरस्टैंड दैट? ओके, आई डोंट थिंक सो वी हैव टाइम फॉर दिस. बट व्हाट वाज द नेक्स्ट पार्ट आई वांटेड टू डू? फ्रेजेस. नो, जस्ट अ सेकेंड. ओके, सो कैन वी डू दिस? फ्रेजेस, फ्रेजेस में मैं सोच रही हूँ कि आज सिर्फ नाउन फ्रेज करते हैं, बाकी का बाद में करेंगे, चलेगा? मैम, आई अंडरस्टूड इट इज अ ऑब्जेक्ट. नो, यस, वेरी गुड, इट इज एन ऑब्जेक्ट, करेक्ट. व्हाट इज योर नेम? चंद्रविलास. ओके मैम, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट कब सिखाओगे? मैंने सिखा चुकी हूँ सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट. ऊपर टाइप करो होम रिवाइज लाइव सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट ग्रामर लेक्चर, तो आपको मेरा लेक्चर मिल जाएगा. ओके, ठीक है, चलो. आप लोग फ्रेजेस के लिए रेडी हो? बहुत इजी है, कोई टेंशन ही नहीं है यहाँ पे. क्यों पता है मैं फ्रेजेस पढ़ा रही हूँ? बिकॉज वो जो जेरेंड में मैंने व्हाट पूछने बोला था ना, फ्रेज में भी आपको वही पूछना है, तो कोई टेंशन ही नहीं है. आज मैं सिर्फ नाउन फ्रेज करूंगी, बाकी के फ्रेज प्लीज मुझे याद दिलाना कि मैम एक लेक्चर रखो. ओके, मिस इन नेक्स्ट लेक्चर इफ यू वॉन्ट. नहीं नहीं नहीं, मैं अभी करती हूँ. देखो, हम लोग के पास 5 मिनट्स है ना, हम लोग वेस्ट नहीं करते, ठीक है. और ये ऐसा भी नहीं है कि आप कंफ्यूज हो जाओगे, बहुत सिंपल है. देखो, The man wants something. Okay, the man wants something. Okay, यहाँ पे phrase किसको बोलते हैं? Phrase किसको बोलते हैं? Okay, it is something which is I can say जिसका answer. अगर question मैंने what पूछा और मुझे answer मिला, okay, of the underlined part, then that underlined part is a noun phrase. Phrases में आपको phrase underline किया हुआ रहेगा. Okay, link is not opening. Link is not opening, then go on Telegram, type their home revise live, you will get it. Okay, you will get the group. Okay, what did I say? See, phrase will be underlined for you and you will be asked which type of phrase is this. So how to know that if it is a noun phrase? You have to ask the question what, just like we did for gerunds. Okay, the man wants what? The man wants something. Okay, the man wants something. Noun phrase with infinitive. The man wants what? The man wants something to eat. तो ये पूरा something to eat क्या बन गया? अब मेरा noun phrase बन गया. Noun. Fourth, praising is a good virtue. Somewhat like this ना? Somewhat like what? क्या बोल रही थी मैं आप लोगों को? Gerund की तरह ही है. Praising is a good virtue. What is a good virtue? Praising is a good virtue. Okay? एक सेंटेंस मैं देती हूँ, मैं बोलती हूँ praising God is a good virtue.
Praising God is a good virtue. इसमें से phrase क्या रहेगा? Praising God. कौन सा phrase रहेगा? Noun phrase रहेगा. क्यों? Because मैं question क्या पूछूंगी? What is a good virtue? Praising God is a good virtue. Okay, ठीक है, मैं धीरे धीरे आपको समझाती हूँ. Don't worry. मैं आपको समझाती हूँ. Wait. और example देंगे ना? Sing none. Praising all is equal to praising none. In the first sentence, something is a noun and it is the object of the verb wants. In the second sentence, something to eat is also the object of the verb wants, but it is a group of words and it acts as a noun. It is therefore... Home revise life search karte ho to kuch nahi aata hai. Seriously? A noun phrase. In the fourth sentence, praising is a noun and it is the subject of the verb is. In the fifth sentence, praising all is also the subject of the verb is, but it is a group of words and it acts as a noun. Hence, it is a noun phrase. Okay. Now, let us stop. I know you can't understand it. Now, I will explain you, but keep quiet for that. Okay? Okay, listen, if I say the man wants something, just a second. Okay, if I say the man wants what? Something. Okay, something सिर्फ एक single word है. Okay, तो मैं इसको phrase नहीं बोल सकती हूँ. It is a noun. Okay, it is a noun. The man wants something. Something is a noun. The man wants what? Something. तो something is a noun. But what is a phrase? It is a group of words. What is phrase? It is a group of words. The man wants something to eat. So, wo pura something to eat na. It is a group of words. But again, it is acting as a noun. Okay. The man wants what? The man wants something to eat. So, now this something that is which is a noun plus extra cheeze bhi aage aur group of words hai. Ye pura mila ke banta hai ek phrase. Samjha? समझा? ओके, प्रेजिंग इज अ गुड वर्च्यू. ओके, प्रेजिंग इज अ गुड वर्च्यू. व्हाट इज अ गुड वर्च्यू? प्रेजिंग इज अ गुड वर्च्यू. सो प्रेजिंग इज द नाउन. बट प्रेजिंग ऑल, ओके, प्रेजिंग ऑल क्या था सेंटेंस उसमें? प्रेजिंग ऑल इज इक्वल टू प्रेजिंग नन. ओके, अब ये प्रेजिंग ऑल इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स. It is a group of words. Praising all is a group of words. And that group of words is acting as a noun. Praising all is equal to praising none. What is equal to praising none? Praising all. What is equal to praising none? Praising all. So what pucha maine? To ye mera group of word ban gaya phrase. Sirf ek word jab main what puchti hu to mujhe noun milta hai. Aur aise hi ek group of word jab main what puchungi aur mujhe answer milega to woh ek phrase ho jayega. Ab samjha? Maine try kiya aapko samjhane ko. Aur examples deti hu. Ruko. ओके, क्रिकेट. अब तो पक्का समझ जाएगा. क्रिकेट इज अ गुड गेम. व्हाट इज अ गुड गेम? क्रिकेट. ओके, सो क्रिकेट इज माय नाउन. व्हाट इज अ नाउन फ्रेज? इट शुड बी अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, राइट? सो प्लेइंग क्रिकेट इज द स्टाइल ऑफ द डे. ओके, सो व्हाट इज द स्टाइल ऑफ द डे? प्लेइंग क्रिकेट. व्हाट इज द स्टाइल ऑफ द डे? प्लेइंग क्रिकेट. तो दिस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड एंड दैट इज व्हाई इट इज अ नाउन फ्रेज. इज दैट क्लियर? ओके, चलो कोई नहीं, अभी भी नहीं समझा और एग्जांपल भी दे सकती हूँ. इज द स्टाइल ऑफ द डे. ओके कल्याणी, खोबरा, गड़े, मुझे आपका नाम नहीं समझा तो मैं भी आपको निकाल दूँ. प्लेइंग क्रिकेट इज द नाउन फ्रेज. ओके, रीडिंग इज अ गुड हैबिट. रीडिंग इज द नाउन. ओके, रीडिंग इज द नाउन. हैव यू एंजॉयड रीडिंग दिस नॉवल? ओके, रीडिंग इज अ गुड हैबिट. What is a good habit? Reading is a good habit. So, एक ही word है, so it is a noun. और question मुझे पूछना पड़ रहा है, what? अब यहाँ पे आते हैं. Have you enjoyed reading this novel? Reading this novel. पूरा, reading this novel. This is a group of words now. And it is also giving me the question, answer to the question, what? Have you, did you enjoyed what? Did you enjoy reading this novel? Okay? Ma'am, ये पैर में आता है क्या? Noun phrase. Yes. Reading. मैम, मैं होम एनवाइज इंस्टॉल किया हूँ. मैं क्या करूँ फिर? अभी आप 5 days फ्री देख लो, उसमें क्या क्या है, क्या क्या अवेलेबल है एंड कैसे लेक्चर्स होने वाले हैं, वो सब लेक्चर्स अभी हम डालने वाले हैं उसमें. डोंट वरी फॉर दैट. दिस नॉवल इज द नाउन फ्रेज. योर बेड
is ready. Bed is the noun. Early to bed is a healthy habit. अब इसमें आप बताओगे मुझे कि क्या यहाँ पे noun phrase है? बहुत easy है. और हमेशा ध्यान रखो noun phrase usually हमेशा नहीं is से separate होता है. Dash is the style of day playing cricket. चलो अब मुझे बताओ यहाँ पे noun phrase क्या है? And I know you will do that. You can do that. Your bed is ready. What is ready? Bed is ready. Bed is a noun. But what is the noun phrase? It should not be a single word. Very good, Chirag, Shreya. Classes options are going to be there, not now. It is going to stop on YouTube and it is going to be there on the app. Yes, very good. What is a healthy habit? Early to bed is a healthy habit. Early to bed is a group of words and it is giving me the answer to the question what. Okay? Early to bed is the noun phrase. So, jisne bhi early to bed bola, clap for yourself. Any prize is a prestigious thing. Okay. What is prestigious prize thing? Prize is the noun. To win a prize is not an easy task. Okay, tell me, what will be the noun phrase here? Ho gaya apna noun phrase, kitna easy tha na? What was the noun phrase? It was a group of words which was giving me answer to the question what? Hai na? What is the healthy habit? Yes, very good Yogita. So you will get the answer, early to bed is the healthy habit. Classes be on Telegram and not on YouTube. Not on Telegram, it will be on Home Revise app. Yes, very good. It should be a group of words and it should give me the answer to the question. What is not an easy task? What is not an easy task? To win a prize. Okay, so वो किससे भी चालू हो सकता है. कोई भी word से चालू हो सकता है. To से चालू हो सकता है. किससे भी चालू हो सकता है. So to win a prize is not an easy task. Is that clear? What is not an easy task? To win a prize. सिंपल. और यूजुअली मैं आप ऑब्जर्व करो कि इज मोस्टली इज से पहले वाला सेंटेंस इज द नाउन फ्रेज. क्लियर टू एवरीवन? ओके, यू वांट वन मोर? व्हाट इज नॉट एन इजी टास्क. मैं एक और दे देती हूँ आपको. चलो, डोंट वरी. ओके, इट्स टाइम फॉर द Students, I have one quiz now at 3 o'clock. Yes or no? I want to go for that quiz. That new pink bike is mine. That new pink bike is mine. Chalo, jaldi iska answer do, then I will leave. That new pink bike is mine. Come on. Jaldi iska answer do. To aapko aur achhe se samajh mein aa jayega. Main isko pin kar deti hu. Chalo, I'm going for the quiz. Just answer this and then I will start the quiz in 5 minutes. Okay? Ma'am, I'm very excited for the quiz. Oh, you know what? Students, जो quiz जीतेगा ना, उसका Instagram पे photo आने वाला है, Home Revise app पे photo आने वाला है, और कहीं तो website, Home Revise की website पे उसका photo आने वाला है. Do you know that? जिसने सबसे ज़्यादा quiz जीते हैं, so Shreya, Didi Singh, Sakshi Tiwari, be ready for it. Your photo is going to soon be displayed on the website of official Home Revise. So, इसलिए क्विज को इतने आराम से मत लो. बहुत आपको हेल्पफुल है ये क्विज. यस, वेरी गुड. नहीं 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 नहीं, माय न्यू बाइक इज पिंक. दैट न्यू पिंक बाइक, दैट न्यू पिंक बाइक इज माइन. व्हाट इज माइन? दैट न्यू पिंक बाइक. ये पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड, ये पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड इज व्हाट is noun phrase. Yes, OMG na? You have 12 certificates. All the, you are going to get some great thing, believe me.
कुछ तो बहुत अच्छा ही होने वाला है. वी वर थिंकिंग अबाउट इट यस्टरडे कि इतना मेहनत किया है आपने, ओके तो आपको कुछ तो अच्छा ही मिलना चाहिए ना, यस और नो? तो इसलिए आप भी कोशिश करो मैक्सिमम सर्टिफिकेट्स जमा करने की. चलो स्टूडेंट्स, ओके चलो आई एम गोइंग फॉर माय क्विज एंड आई होप टू सी यू एवरीवन देयर. थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्विज, तो आपको थोड़ा हिस्ट्री पढ़ना ही पड़ेगा. ओके सो बी रेडी फॉर इट. ओके नाउन्स दोबारा समझा दो. ओके नेक्स्ट टाइम मैं फ्रेजेस के ऊपर पूरा लेक्चर लूंगी और उसमें मैं नाउन के ऊपर और ज्यादा ध्यान दूंगी, ठीक है? बट फॉर दैट यू हैव टू गिव मी अ लाइक, यस और नो? कम ऑन, लाइक द लेक्चर स्टूडेंट्स. योर लाइक मींस अ लॉट टू अस, यू नो दैट. सो मीट यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. ऐसे बहुत लेक्चर हम रखेंगे अगर मुझे ये लेक्चर पे अच्छे लाइक्स मिलते हैं तो ही. ओके बाय, टेक केयर.